मेरे को बहुत भूख लगी, चलो कुछ खाना चलते। तो बोलो क्या खाने चलोगी? जो तुम बोलो। पिज्जा खाए? पिज्जा नहीं, पिज्जा बहुत बड़ा होता है। तो पानी पूरी बहुत छोटी होती है। तो क्या खाओगी? जो तुम बोलो। चाइनीज खाएगी? नहीं, बहुत हेवी होता है। तो खिचड़ी खाएगी? खिचड़ी बहुत हल्का हो जाएगा। तो दाल चावल खाएगी? तू लड़की को पहली डेट पे दाल चावल और खिचड़ी खिलाएगा? तो क्या खाएगी मेरी माँ? जो तुम बोलो। आइसक्रीम खाओगी? मुझे जुकाम हो जाएगा। तो सूप? मैं बीमार नहीं हूँ। नारियल पानी? बस नारियल पानी पिलाने की औकात लगती है तेरी। तो फिर क्या खाएगी वो तो बोलो। जो तुम बोलो।